हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस, थैंक यू सो मच आप लोगों ने मेरे वीडियोस को इतना पसंद किया। गाइस, मेरा ये वीडियो बनाने का ओनली मोटिव ये है कि मेरे पास जितनी भी नॉलेज या इन्फॉर्मेशन है आप सब तक शेयर कर पाऊँ, और वो भी बहुत इजी वे में। गाइस, आज मैं ऐसे क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करूँगी जो HVAC इंटरव्यू में बहुत बार पूछे गए हैं। आप लोगों के मैसेजेस पढ़ा मैंने और कमेंट्स भी। मैं पूरी कोशिश करती हूँ आप लोगों को रिप्लाई दूँ और आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूँ। गाइस, आपको जो भी प्रॉब्लम होगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं सबके प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगी वीडियोस के थ्रू, और किसी एक पार्टिकुलर पर्सन के प्रॉब्लम को मैं अपने नेक्स्ट वीडियो के एंड में सॉल्व करूँगी, वो भी उस पर्सन का नेम मेंशन करके। सो गाइज, एंड तक देखिएगा वीडियो, कहीं कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो जाए आपसे जिसकी वजह से आप इंटरव्यू में रिजेक्ट हो जाएं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, डैश टाइप ऑफ सिस्टम इज मोस्टली यूज इन होटल्स। इनमें से कौन से सिस्टम मोस्टली होटल्स में यूज्ड होते हैं? ऑप्शन ए विंडो AC, ऑप्शन बी सेंट्रल AC, ऑप्शन सी स्प्लिट AC। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सेंट्रल AC। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, डैश इज द फंक्शन ऑफ एयर कंडीशनर। इनमें से एयर कंडीशनर का फंक्शन क्या है? ऑप्शन ए कंट्रोल द टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी, ऑप्शन बी एयर सर्कुलेशन, ऑप्शन सी बोथ A एंड B। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बोथ A एंड B। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, इन अ रेफ्रिजरेशन सिस्टम अ फिल्टर ड्रायर इज ऑल्सो नोन एज डैश। इनमें से रेफ्रिजरेशन सिस्टम में फिल्टर ड्रायर को और किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन ए डिहाइड्रेटर, ऑप्शन बी क्लीनर, ऑप्शन सी बोथ A एंड B। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए डिहाइड्रेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, इन रेफ्रिजरेशन साइकिल अ कंप्रेसर कंप्रेस द डैश। इनमें से रेफ्रिजरेशन साइकिल में कंप्रेसर किसको कंप्रेस करता है? ऑप्शन ए एयर, ऑप्शन बी रेफ्रिजरेंट गैस, ऑप्शन सी रेफ्रिजरेंट लिक्विड। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी रेफ्रिजरेंट गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, डैश रेफ्रिजरेंट इज नॉट इन्वायरमेंट फ्रेंडली। इनमें से कौन से रेफ्रिजरेंट इन्वायरमेंट फ्रेंडली नहीं है? ऑप्शन ए R410, ऑप्शन बी R22, ऑप्शन सी R12। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी R22। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, कटिंग ब्लेड्स ऑफ ट्यूब कटर इज मेड अप ऑफ डैश। इनमें से ट्यूब कटर के कटिंग ब्लेड किस मटेरियल से बनी होती है? ऑप्शन ए हाई कार्बन स्टील, ऑप्शन बी मिल्ड स्टील, ऑप्शन सी कास्ट आयरन। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए हाई कार्बन स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, इन अ वेपर कंप्रेशन सिस्टम इफ सक्शन प्रेशर डिक्रीजेज देन व्हाट इफेक्ट इज गोइंग ऑन कूलिंग। वेपर कंप्रेशन सिस्टम में अगर सक्शन प्रेशर लो हो जाती है तो ऐसे वक्त में कूलिंग पे क्या इफेक्ट पड़ती है? ऑप्शन ए सिस्टम ऑफ हो जाती है, ऑप्शन बी कूलिंग इंक्रीज हो जाती है, ऑप्शन सी कूलिंग डिक्रीज हो जाती है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी कूलिंग डिक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, डैश इज ऑल्सो नोन एज मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन सिस्टम। इनमें से कौन से सिस्टम को मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन सिस्टम भी बोला जाता है? ऑप्शन ए वेपर कंप्रेशन सिस्टम, ऑप्शन बी वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम, ऑप्शन सी बोथ A एंड B। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वेपर कंप्रेशन सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, इफ़ द फ्रॉस्ट और आइस ऑन कूलिंग कोयल्स द प्रॉब्लम क्रिएट इज डैश। अगर कूलिंग कोयल पर आइस जमा हो जाएगी तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है? ऑप्शन ए इंक्रीज द कूलिंग इनसाइड द रूम, ऑप्शन बी रिड्यूस द कूलिंग इनसाइड द रूम, ऑप्शन सी नो प्रॉब्लम इशू। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी रिड्यूस द कूलिंग इनसाइड द रूम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, डैश चेंजेस द स्टेट ऑफ रेफ्रिजरेंट फ्रॉम वेपर टू लिक्विड। इनमें से कौन से पार्ट रेफ्रिजरेंट को वेपर से लिक्विड में चेंज करता है? ऑप्शन ए एक्सपेंशन वाल्व, ऑप्शन बी कंडेंसर, ऑप्शन सी इवेपोरेटर। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी कंडेंसर। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, और कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो में कौन सा बनाऊँ। वन इम्पॉर्टेंट थिंग गाइज, अगर आप HVAC जॉब रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
और हाँ गाइज़, अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करिएगा ये वीडियो। एंड वंस अगेन थैंक यू।